आइए हम बात करते हैं राजधानी लखनऊ की रेलवे स्टेशन के सीनियर अधिकारी की पत्नी और बेटे की हत्या। गौतम पल्ली इलाके में घर में घुसकर की गई हत्या। गोली मारकर महिला और बेटे की हत्या। रेलवे स्टेशन में सीनियर अधिकारी राजीव दत्त वाजपेयी की पत्नी गौतम पल्ली में हुई वारदात। सरकारी बंगले में घुसकर